सो वेलकम बैक टू साबरी गोट फॉर्म। टॉपिक लेंगे आज 3-4 विषय का। तो आप पहले ये कंडीशन देख लीजिए। तो कंडीशन आप देख रहे हैं, कंप्लीटली आपने देख ली। तो चलिए अब वीडियो शुरू ही करते हैं। तो स्वागत है आप सभी का अपने साबरी गोट फॉर्म चैनल में। और आज की इस वीडियो में 3-4 टॉपिक के साथ लेंगे। तो बताएंगे कि इस मार्च के महीने में क्या अवॉइड करना है, क्या अवॉइड नहीं करना है। ठीक है, तो आप देख सकते हैं टॉपिक यही है, हर जगह पेशाब पेशाब, हर जगह, और पेशाब इधर भी और उधर भी। तो हमें यही देखना है आज। तो ये ऐसा क्या देखा जा रहा है कि मतलब हर जगह मतलब पेशाब ही है। तो इसका मेन रीज़न मार्च में हमें जो अवॉइड करना है, और जो कंप्लेंट्स ज़्यादा आ रही हैं, कमेंट्स में लोग पूछ रहे हैं कि ये समस्या क्यों आ रही है। तो पहली समस्या ले लेते हैं कि ज़्यादातर देखा जा रहा है इस महीने में, ये मिक्स महीना चल रहा है। अचानक से बिन मौसम की जो बरसात हो रही है, इस बरसात में थोड़ा सा ये नुकसान देखा जा रहा है कि ज़्यादातर पेशाब बकरे बहुत ज़्यादा कर रहे हैं। बकरियां पेशाब बहुत कर रही हैं, बकरे बहुत पेशाब कर रहे हैं, थोड़ा थोड़ा पेशाब कर रहे हैं। जैसा इस बकरी ने देखा, रुक रुक के मतलब क्लियरली पेशाब हो ही नहीं रहा। जो एकदम हो जाता है वो अलग बात है, लेकिन बहुत ज़्यादा तादाद में देखा जा रहा है कि हर 2-1 घंटे में इतना पानी नहीं पी रहे जितना ही पेशाब कर रहे हैं। तो ऐसा क्यों देखा जा रहा है, क्या हो रहा है, किस कारण की वजह से ये ऐसा नज़र आ रहा है। तो देखिए, पहली चीज़ हमें अवॉइड करनी है, ठंडी चीज़ें इस मौसम में भी बंद कर देनी है। ठीक है, ठंडी चीज़ में आप अनाज और जो होती है सब्जी और पत्ते, ये ठंडे चीज़ बरसन टाइप की बंद कर देने, ये नहीं देना है। दूसरी चीज़ हमें देखी जा रहा है कि थोड़े से बकरे हमारे सुस्त भी देखे जा रहे हैं। जब बकरे सुस्त हैं, अब वो थोड़ा सामने वाला आज ही सुस्त है, हालांकि ऐसा कुछ नहीं है, तो सुस्त देखा जा रहा है, कुछ एक्टिव है। तो हमें देखा यार ये बहुत शोर मचा रहे हैं। तो हमें इस चीज़ में सीजन जो ये चल रहा है, चलो सीजन पे डिस्कस करते हैं। तो ये मार्च का जो महीना चल रहा है, इसमें देखा जाएगा बकरी बहुत ज़्यादा मतलब जो है गुड फील नहीं कर रही है। इसमें बारिश का महीना भी हो गया, और बारिश की वजह से थोड़ा सा ठंडा मौसम भी लौट करके आ गया है। जो ठंडा मौसम फिर लौट कर जो आ गया है, तो फिर इस वजह से थोड़ी सी बढ़ रही हैं समस्याएं। तो पहली समस्या, पेशाब बहुत ज़्यादा आ रहा है। एक कमेंट भी आ रहा था कि पेशाब का बंद भी लग रहा है। तो पेशाब का बंद देखो, इससे कोई सीजन से कुछ लेना नहीं है, लेकिन हाँ, कभी भी बकरे को आपके बकरे को कभी भी बाजरा साबुत मत देना, कभी भी मत देना। और बकरी को भी कभी साबुत बाजरा नहीं देना। हमें सिर्फ दलिया देना है बाजरे का, या बाजरे का आटा यूज़ करना है, कभी साबुत बाजरा देना ही नहीं है। यूँ समझ लो, आपने अगर साबुत बाजरा दे दिया तो वेस्ट है वो आपके लिए, किसी काम का है ही नहीं वो बाजरा आपका। आपने इधर खिलाया, मेंगनी में बिल्कुल साबुत निकल जाएगा। अगर आप मेंगनी तोड़ के देखेंगे ना, तो मेंगनी के अंदर निकलेगा वो बाजरा। तो आपको साबुत बाजरा नहीं देना। तो अब आप दूसरी तरफ चलते हैं टॉपिक पे। तो बकरी के अपच, ठीक है, गोबर, मेंगनी में साबुत मेंगनी ना आना, गोबर करना, दस्त करना, और एसिडोसिस एल्कलोसिस के ज़्यादा केस आ रहे हैं। एसिडोसिस एल्कलोसिस के ज़्यादा केस आ रहे हैं। तो ये केस इसलिए आ रहे हैं क्योंकि मौसम बदल गया है। अपच का महीना एक तरह से कह लीजिए चल रहा है। अब हमें क्या करना है ऐसे में, पहले हमें इस महीने में बाल नहीं उतरवाने बिल्कुल भी बकरों के, गंजा नहीं करवाना हमें बकरियों को बिल्कुल भी। इस महीने को अवॉइड ही कर देना है। कब तक अवॉइड करना है? कम से कम 10 अप्रैल तक या 15 अप्रैल तक हमें बाल कटवाने ही नहीं हैं। ऐसे में आपने भी देखा किस तरह से बारिश हुई, सिटी बाय सिटी यूपी हर जगह पे बारिश हुई, और काफ़ी ज़्यादा मौसम ठंडा हो गया। और जब मौसम ठंडा हो जाता है तो फिर समस्या देखने को मिलती है, बकरों को बुखार आना, सुस्त हो जाना, बाल खड़े करना, फिर उन्हें स्वेटर पहनाने की ज़रूरत पड़ जाती है। क्योंकि अभी ज़्यादातर देखा जा रहा है लोगों के घरों में पंखे भी चल रहे हैं, और लिहाफ भी ओढ़ा जा रहा है, कंबल भी ओढ़ा जा रहा है। तो हर तरह का मौसम अलग अलग क्षेत्र में। तो अभी तक बाल ना उतरवाएं, गंजा ना करें। बच्चा अगर तो उसको कम मात्रा में दूध पिलाएं,
अगर दूध पीता है वो तो उसको कम मात्रा में बार बार भले ही दूध पिला दें, लेकिन पेट भरा के उसका, अगर दूध की अच्छी बकरी है तो पेट एक ही बार में ना भराएं उसका, कम दूध। अगर बकरी अनाज खाती है और आप इसे दाना देते हैं अच्छी क्वांटिटी में तो उसे अवॉइड कर दें, वो बेहतर है, वरना तो कम मात्रा में खिलाएं। और उसे पत्तों पे ज़्यादा और भूसे पे ज़्यादा रखें 15-20 दिन, वो बेहतर रहेगा। और अगर आपकी बकरी को थोड़ी बहुत समस्या आती रहती है या ना आए तो उसके लिए आपको रूचा मैक्स पाउडर होता है, ये ले लीजिए आप। एक पैकेट 20 लीटर की बाल्टी में मिक्स कर दीजिए। पूरी बकरी के फार्म में जितने भी आपके पास हैं 10-15 जितनी भी बकरियां हैं, अब आधा लीटर 1 लीटर तो सब पी ही लेती हैं बकरियां पानी, तो आप इस हिसाब से सबको पिलाएं, ठीक है। और आप अगर रोचा मैक्स नहीं पिला सकते हैं, आपके पास नहीं है या अवेलेबल नहीं हो पाता है, तो आप मीठा सोडा होता है, ये भूसे के अंदर मिक्स करके दें। आधा चम्मच पर जानवर को देना है, ठीक है ना। और हफ्ते में 1 बार देना है। ये आपके बच्चे को अफारा नहीं होने देगा, गैस नहीं बनने देगा, अपच नहीं होने देगा। एसिडोसिस और एल्कलोसिस ये दोनों नहीं हो सकते, ठीक है। और इस मौसम में देखा जाता है थोड़े से सुस्त खड़े हो जाते हैं जानवर, बाल बहुत तोड़ते हैं, तो बाल टूटने की टेंशन ना लें। बाल टूटने की भी बहुत वीडियो पूछ रहे हैं कि मेरे बकरी के बाल बहुत टूट रहे हैं, तो बाल टूटने दें, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। ये बाल टूटने का भी मौसम माना जाता है, क्योंकि मेंगनी जो होती है वो इस प्रकार से चिपकनी टाइप की होती है, बिल्कुल क्लियरली दाने नहीं गिर पाते। अगर किसी क्षेत्र में बारिश हो रही है, बरसात के मौसम नहीं लगा लेकिन बारिश हो रही है, थोड़ी थोड़ी बारिश हो रही है, बाड़े में सीलन आ जाती है, तो बुझा हुआ चूना उसमें आप छिड़क सकते हैं, सैनिटाइज भी हो जाएगा और नमी खुश्क हो जाएगी। और मेरा मानना है कि अगर किसी बकरी को या किसी बकरे को आपको गेनिंग पे लाना है, अच्छी फीड खिलाना है, या आप चाहते हैं तंदुरुस्त रहे, बस सबसे पहले आपको यही करना होगा, उसकी डिवॉर्मिंग। आपने डिवॉर्मिंग कर दी तो समझ लिए आपका 50% काम हो चुका है, बाकी आपका फीड और मिनरल्स काम करेंगे। पहली चीज़ आपकी डिवॉर्मिंग है। डिवॉर्मिंग से रिलेटेड भी मेरे पास चैनल पे काफ़ी वीडियो डली हुई हैं, आप देख सकते हैं, बच्चे की और बड़े की, इंजेक्शन से और टॉनिक से, सभी तरह से मैंने डिवॉर्मिंग कर रखी है। और ऐसे मौसम में अभी ज़्यादातर दस्त का ही केस ज़्यादा आ रहा है, दस्त और बंद लग जाना, गोबर बंद हो जाना, ठीक है ना। एसिडोसिस एल्कलोसिस मतलब उल्टे और सीधे हाथ पे दोनों तरफ पानी बजना, पानी भर जाना, या एक तरफ पानी भर जाना, ये केस ज़्यादा देखे जा रहे हैं, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन में हमें दोनों कंडीशन, दस्त और एसिडोसिस एल्कलोसिस, ये तीनों कंडीशन में हमें आईवी लगाना है। आईवी बिल्कुल नहीं छोड़ना है हमें। अगर आपको समस्या नज़र आती है और आपको आईवी लगाना आती है थोड़ी बहुत और आप कर सकते हैं, तो आईवी फर्स्ट उसे आईवी दें, ड्रिप लगाएं ग्लूकोज की, उसको पानी की कमी ना होने दें। पानी नहीं पिलाना मुंह से, उसे आईवी लगाना है, समझ में आई ना। इस तरह से आपको आईवी लगाना है तो वो बेस्ट रहेगा। वरना मेरा एक जानवर आज से कुछ साल पहले मरा था, तो उसकी कंडीशन ये हुई थी, रात का टाइम था, उसके मुंह से भी पाइप डाल के निकाला नहीं जा सका, और छोटा बच्चा था, तो पेट्रोल का बारीक पाइप इसे 0 साइज का लगता, तो वो था नहीं, बड़ा पाइप था, तो वो डाल नहीं सकते थे क्योंकि वो बहुत ज़्यादा हो जाता उसके हिसाब से, तो वो पानी मतलब मुंह से निकाल नहीं पाया उसके, जितना भी उसके पेट में भरा हुआ था। तो फिर उस चक्कर में कुछ काम नहीं करा, आईवी भी काम नहीं करा उसने, इंजेक्शनों ने भी काम नहीं करा। हाँ, उसके पेट में सुई निडल डालकर गैस निकाल दी थी, लेकिन मेन मसला तो उसका अपच चारा जो था वो था ना, तो वो नहीं निकाल पाए, तो बकरी मर गई थी कुछ टाइम पहले। तो ऐसी समस्या ना हो तो अपने फार्म के अंदर एक्टिव रहना होगा। जब भी आपकी बकरी स्वस्थ, हेल्दी और ऐसी परेशानियों से आप बचे रहेंगे तो ही आपका फ़ायदा होगा, वरना मरते रहेंगे तो कुछ फ़ायदा नहीं है। जो जो चीज़ें मैंने आपको बताई, अनाज बंद कर देना है, रूचा मैक्स पाउडर खिलाना है, ठीक है, और मीठा सोडा खिलाना है, और हरे पत्ता खिलाना है, और भूसा खिलाना है। इस फीड पे आपको चालू रखना है सिर्फ 10 से 15 दिन तक। बरसात का मौसम मिक्स चल रहा है, इसमें ठंडी गर्मी दोनों चल रही है, तो नज़ला, खांसी, जुखाम, बुखार, दस्त, लूज मोशन, एसिडोसिस, एल्कलोसिस, ये सब देखा जा रहा है। ऐसी समस्याओं से ना भिड़ना पड़े तो बेहतर है थोड़ा फार्म के अंदर अपने एक्टिव रहें और ख्याल रखें। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब करें, क्लिक करें बेल आइकन, और आने वाली सारी नोटिफिकेशन आपको समय समय पे मिलती रहे। और अगली वीडियो ज़रूर आएगी अपनी इसके ऊपर कि बकरी हमें ज्ञापन कह के दे देते हैं बेचने वाले व्यापारी और निकलती है वो खाली। तो कंप्लीटली एक वीडियो बनाऊंगा, हालांकि मैंने बहुत पार्ट्स के अंदर मैंने एक सिम्टम दे दिया है
कि बकरी हमारी ज्ञाबन है या नहीं, जैसे पता करें 1 महीने 5 महीने 3 महीने सब की। लेकिन एक वीडियो ऐसी लेकर आऊँगा कंप्लीटली उसके अंदर वीडियो दिख जाएगी। तो चलिए वीडियो पसंद आई तो लाइक करें। थैंक यू।